Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. थर्ड हमारा पैरामीटर होता है प्राइमरी सेकेंडरी जोन पंपिंग मेथड। प्राइमरी सेकेंडरी पंप्स और प्राइमरी सेकेंडरी जोन पंपिंग मेथड में एक छोटा सा डिफरेंस है जो मैं अभी आपको डिटेल में बताने जा रहा हूं। सेम प्राइमरी पंप्स चिल वाटर 1 और चिल वाटर 2 का मैंने एग्जांपल यहाँ पर लिया हुआ है क्योंकि चिल प्राइमरी साइड जो पंपिंग होती है वो ऑलमोस्ट सभी की सेम होती है। तो प्राइमरी पंप्स में ऑलमोस्ट हमेशा आप चिलर टू पंप और पंप्स टू चिलर पानी यहाँ पर आप कंटिन्यूअसली सर्कुलेट करते हैं। इसी प्रकार से सेम चिल वाटर सप्लाई और रिटर्न जो होती है सेकेंडरी लाइन सेम इसी प्रकार से सिस्टम की तरफ यानी आपकी बिल्डिंग की रिक्वायरमेंट की तरफ जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बिल्ड फर्स्ट जोन जो है सेकेंडरी जोन 1 या पंप मैंने यहाँ पर लिया हुआ है। थर्ड सेकेंडरी जोन 2 पंप एंड थर्ड सेकेंडरी जोन 3 पंप। तो इस एग्जांपल में और प्रीवियस वाले एग्जांपल में डिफरेंस ये है कि वहां पर आप सेकेंडरी जोन पंपिंग यहाँ पर हम यूज कर रहे हैं, वहां पर सिर्फ हम सेकेंडरी पंप यूज कर रहे थे। ये आप यूज कर सकते हैं जब आपकी बिल्डिंग की कैपेसिटी एक से ज्यादा बिल्डिंग है आपके पास, तो आप इसको यूज कर सकते हैं ताकि आप इंडिविजुअल बिल्डिंग के लिए इंडिविजुअल पंप का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये एक इंडिविजुअल जोन पंप इसे कहा जाता है, ना कि प्राइमरी सेकेंडरी। तो प्राइमरी सेकेंडरी में आप सिर्फ अगर मीडियम कैपेसिटीज के लिए आप इसको यूज कर सकते हैं और ये और हाई वैल्यू प्रोजेक्ट्स के लिए यानी वास्ट कैपेसिटीज के लिए आप प्राइमरी सेकेंडरी जोन पंप्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इंडिविजुअल बिल्डिंग्स के लिए इंडिविजुअल पंप्स का इस्तेमाल किया गया है। तो ये भी एक इंडिविजुअल क्लोज लूप होता है और ये एक इंडिविजुअल क्लोज लूप होता है।